गाइस, मेरा नाम है विनोद कुमार। चैनल पर आपका स्वागत। गाइस, आज मैं वीडियो गाइस मेरे पास आया है ये सैमसंग ओप्पो A53s 5G का फ़ोन। इसमें क्या है कि जो डिस्प्ले प्रोटेक्टर है वो बेकार हो गया था, तो इसे हम कैसे रिपेयर करते हैं घर पर ही, और इसमें हमें क्या क्या ज़रूरत पड़ती है। गाइस, सबसे पहले तो हमें एक डिसोल्डर वायर होता है, वो यूज़ करना होता है, जो उनकी ग्लू और पेस्ट के बाद एक 138 नंबर पेस्ट होती है, वो यूज़ करके हम कनेक्टर को लगाते हैं। और वीडियो पसंद आए तो आप लाइक करना, सब्सक्राइब करना, और कोई किसी तरह से कुछ चीज़ समझ नहीं आती है आप कमेंट में पूछ सकते हैं। आप इसे क्लीन मास्टर से भी साफ कर सकते हो, और ये मैंने पेस्ट कर दिया। अभी हमें इसे जो हीट देनी है वो देनी है 320 की टेम्परेचर के हिसाब से। आपकी जो असेंबली है वो 320 पर होनी चाहिए, और 1 से 1.5 के बीच में। आपका कनेक्टर फटाफट से लग जाएगा। इसमें मैंने कनेक्टर लगा दिया है, और ये मैं चेक करना होगा। एक भी वीडियो में दिखा दूँगा।